नमस्कार। मैं फिर आप सभी के समक्ष प्रस्तुत हुआ हूं। जो कोर्ट का आदेश आया है कि सरकार जो विद्यालय मर्ज कर रही है वो सरासर सही है। तो मैं आपसे एक सवाल ये पूछना चाहता हूं कि सरकार ने ये आदेश लाया उसमें सरकार की 4-5 दलीलें दी हैं। सरकार ने कोर्ट से ये कहा है कि हम जो विद्यालय मर्ज कर रहे हैं, जो नई शिक्षा नीति 2020 में लाई गई है उसके हिसाब से मर्ज कर रहे हैं। और सरकार की ये भी दलीलें हैं कि जैसे जिन विद्यालयों में बच्चे कम है वहां सरकार के पैसों का संसाधनों का गलत उपयोग हो रहा है। और उसके बाद सरकार ने यह कहा कि अगर विद्यालय में मर्ज कर रहा हूं, अगर विद्यालय दूरी बढ़ेगी तो मैं बच्चों के लिए मतलब गाड़ी की व्यवस्था करेंगे। सरकार ने यह तथ्य दिया। उसके बाद हमारे समाज के लोग, बुद्धिजीवी वर्ग, गार्जियन और बच्चे कोर्ट गए। कोर्ट से जवाब मांगा गया। कोर्ट ने जवाब दिया। कोर्ट ने जवाब में ये लिखा है जो 21 आर्टिकल बच्चों को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा देता है उसमें सरकार सुधार कर रही है। और कोर्ट ने यह भी कहा है कि सरकार जो स्कूलों की पेयरिंग कर रही है उसका मतलब अभी छोटे से हिस्से में पेयरिंग कर रही है, अभी पूरे विद्यालय को मर्ज नहीं कर रही, छोटे से हिस्से में पेयरिंग कर रही है। और कोर्ट ने यह भी कहा है कि सरकार पेयरिंग कर रही है जिसके मतलब सरकार से तलब की है कि पेयरिंग कर रही है तो अगर बच्चों को दूरी जाना पड़ेगा उसके लिए आप गाड़ी की भी व्यवस्था करेंगे। तो मैं आप लोगों से ये कहना चाहता हूं कि अगर सरकार को लग रहा है कि विद्यालय मर्ज करके अगर बच्चों को सुविधाएं दी जा सकती हो तो मैं उसको मानता हूं, लेकिन हमको तो नहीं लग रहा है कि सरकार बच्चों को सुविधाएं देंगी। क्योंकि आप देख सकते हैं कि प्राइमरी विद्यालयों में न समय से किताब पहुंचता है, न समय से ड्रेस पहुंचता है, न डीबीटी के माध्यम जो पैसा दिया जा रहा है वो भी समय से नहीं दिया जा रहा है। तो सीधे सीधे सरकार जो है बच्चों को शिक्षा से वंचित करना चाहती है। और इसमें तानाशाही सरकार है जो कि इतनी जल्दी इतने बड़े फैसले जो देश का मुद्दा होना चाहिए इस पर बड़े बड़े डिबेट होने चाहिए कि बच्चों को अधिकार छीना जा रहा है, सरकार एक हफ्ते में इसको सीधे सीधे खारिज करके ये बोल दी कि नहीं सरकार जो कर रही है वो सही कर रही है। मैं आप सभी जनता से पूछना चाहता हूं कि क्या ये सही है। और एक बात मैं आपको समझ ये भी प्रस्तुत करना चाहता हूं कि यही सरकार है जो 8800 ईसीसी एजुकेटर मतलब अर्ली केयर एजुकेटर जिसमें 1-2 बच्चों को पढ़ाया जाएगा आंगनबाड़ी में, उसमें ठेके पे नियुक्तियां की जा रही हैं। ठेके पे नियुक्तियां की जा रही हैं। उस ठेके की नियुक्तियां जो हो रही है वो भी 12 महीने के नहीं हो रही है, वो 11 महीने के लिए रखी जाएगी। उसमें साफ साफ लिखा है, उसमें जो मानक है जो बच्चा या बच्ची बीए में होम साइंस है उसको रखा जाएगा। तो आपसे मेरा ये भी सवाल है कि जो लाखों बच्चे तैयारी कर रहे हैं इलाहाबाद, पटना जैसे शहरों में देश के, उनका क्या होगा? जो लाखों प्रशिक्षु टेट पास हैं, बीटीसी किए हुए हैं, बीएड किए हुए हैं, उनका क्या होगा? तो सरासर ये गलत हो रहा है क्योंकि इससे बच्चों का भविष्य खराब हो रहा है। जो तैयारी कर रहे हैं 5-5, 10-10 हजार महीने लगा के 10 साल से तैयार हम जैसे लोग, मैं भी बीटीसी हूं, मैं बहुत सारे बच्चे ओवर हो गए, 40 साल के हो गए, उनका क्या होगा? तो सीधे सीधे सरकार तानाशाही सरकार हो, इस सरकार को बदलने की जरूरत है। ये सरकार बस मुद्दों को गुमराह कर रही है। और ये सरकार चाहती है कि जो दलित, जैसे प्राइमरी विद्यालयों में दलित के बच्चे जाते हैं, ओबीसी समाज के जाते हैं, और 90% वैसे परिवार के बच्चे जाते हैं जो कि समाज के मुख्य धारा से न जुड़ा हो, जिनके गार्जियन मजदूरी करते हैं, किसानी करते हैं, दूसरे सब्जी बेचते हैं, ठेला लगाते हैं, दिल्ली बंबई कमाते हैं, ईंट भट्ठों पर काम करते हैं। तो सरकार ये चाहती है कि जो पिछड़ा समाज है, जब मैंने बताया 90-95% जनसंख्या, उनके बच्चे भी वही करें। अगर सरकार सच्ची हितैषी होती, सरकार अगर इनकी सच्ची हितैषी होती तो 2020 में न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, कितने इन्होंने बिल्डिंगें बनाई, कितने भी इन्होंने नए प्राइमरी स्कूल बनाए, कितने खेल के मैदान बनाए। और प्राइमरी स्कूलों की स्थिति आप देख लीजिए, कम से कम एक विद्यालय में 5 कमरा होना चाहिए, 1 से 5 पढ़ाने के लिए। लेकिन सरकार क्या, कहीं कहीं विद्यालयों में मैं खुद जाकर देखा 2-3 विद्यालयों में जहां 3 कमरे हैं। आप भी बताइए कि आप ही अगर टीचर हैं, एक कमरे में अगर 2-3 क्लास के बच्चों को पढ़ाएंगे तो आप क्या पढ़ाएंगे? उसके बाद अध्यापकों का भी सरकार शोषण कर रही है। अध्यापकों को तमाम सारे टास्क दिए जा रहे हैं, बच्चों को ये पूरा करिए, वो पूरा करिए। तो अध्यापक क्या करे? टास्क पूरा करेगा, बच्चों को पढ़ाए। और उसके बाद भी अध्यापक से चपरासीगिरी कराई जा रही है। आप नामांकन करिए, चुनाव नामांकन करिए, यहाँ ड्यूटी करिए, वहां ड्यूटी करिए, बीएलओ काम करिए, ये करिए, वो करिए। तो ये सरासर गलत है। सरकार अध्यापकों को चपरासी बनाना चाहती है और सीधे सीधे हमारे आपके बच्चों को गुलाम बनाना चाहती है। जो बच्चे पढ़े नहीं, बस ये वादा करते हैं विश्व गुरु का। क्या ऐसे हमारा देश विश्व गुरु बनेगा? आप जापान का उदाहरण देख लिए, वहां एक लड़के के लिए ट्रेन चलती थी। आप एक लड़के के लिए विद्यालय बंद कर रहे हैं, आपको लग रहा है संसाधन का नुकसान हो रहा है। तो मैं आप सभी जनता से
विनम्र निवेदन कर रहा हूं, विनम्र अपील कर रहा हूं कि ये सरासर गलत हो रहा है। इसके खिलाफ आप हम पार्टी से ऊपर उठ के समाज के लिए आवाज उठाएं, जो कि इस सरकार को करारा जवाब मिल सके। हम लोग तो चुप रहने वाले नहीं, सड़क से लेकर संसद तक इस मुद्दे को उठाएंगे। इस मुद्दे को हम देखा जाए तो कोर्ट भी लिया जाएगा। मैं इसी बातों के साथ क्रांतिकारी अभियान से आप सबका धन्यवाद करता हूं। कृपया इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लोग शेयर करिए।